आप सभी से अगर पूछा जाए कि हवाई जहाज के आविष्कारक का नाम बताओ तो लगभग सभी के मुंह पर राइट ब्रदर्स का नाम ही आएगा, लेकिन ये सच्चाई नहीं है। दुनिया का सबसे पहला हवाई जहाज भारत में बना था और जिन्होंने बनाया था उनका नाम शिवकर बापूजी तलपटे था। मैं फोटो यहाँ लगा दूंगा। उन्होंने हवाई जहाज को राइट ब्रदर्स से 8 वर्ष पहले यानी कि 1895 में ही बना दिया था, जिसे अंग्रेजों ने धोखे से अपने नाम पर पेटेंट करा लिया। दरअसल हमारे देश में उस समय जो है ब्रिटिश शासन था, इसलिए उनके नाम को इतनी ज्यादा प्रसिद्धि नहीं मिली। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना।